उन्हें आवी जाओ पल्ले जुल्फा इंज नहीं भाई हद खड़े कर लो खिया बंद कर दे सारे लहरा के आखो आवी जाओ पल्ले जुल्फा वाले आओ आवी आवी ना चिर लाई ना जान तेरे तो वारी बिन मैं किस कारी आवी जाओ पल्ले जुल्फा वाले आओ मिलके मेरे नाल पड़े याद तेरी दीवा पाले आओ याद तेरी दीवा पाले आओ सवार चढ़ी कोठे ते मैं उतरी सवार हुन ते आ जा कमली वाले आओ तू जिते आओ ते मैं हारी आवी जाओ पल्ले जुल्फा वाले आओ हुन आवी जाओ पल्ले जुल्फा वाले अली अब्बास भट्टी शहबाज भट्टी आप सबसे मैं गुजारिश करूंगा कि ये जो खुसूसी ताज है जो किबला आसी साहब के लिए तैयार करवाया गया मोहब्बतों से ये उनके सर पे रखने को जिन मिल जाए नाले पाके हुजूर सर पे रखने को जिन मिल जाए नाले पाके हुजूर तो फिर कहेंगे कि हाँ ताजदार हम भी हैं तो फिर कहेंगे कि हाँ ताजदार हम भी हैं नारे लगाओ नारे ताजदारे खत्म नबूवत ताजदारे खत्म नबूवत ताजदारे खत्म नबूवत हजरत अल्लामा हाफिज मोहम्मद इमरान आसी अपने अफकारों ख्यालात का इजहार फरमा रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वल आकिबतु लिल मुत्तकीन صلاة والسلام على قائد الغر المحجلين وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة قال الله تبارك وتعالى في شأن حبيبه مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما بلند آواز سے پڑھیے صلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلى آلك وصحابك یا سیدی یا حبیب اللہ
بلند آواز نہ سب پڑھیے صلاۃ و سلام علیک یا سیدی یا شفیع المذنبین وعلا آلک و اصحابک یا سیدی یا رحمت للعالمین. اللہ رب العزت دی حمد و ثنا تو بعد درود و سلام بارگاہ سید الانبیاء محبوب کبریا شافع روز جزا نبی اکرم شفیع معظم تاجدار بدحا سرور کائنات فخر موجودات باعث تخلیق کائنات صدر بزم کائنات مصدر کائنات وجہ کائنات جناب احمد مجتبی محمد مصطفی صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وبارک وسلم دے بعد واجب القدر واجب الاحترام عزت و محترم سادات کرام علماء کرام نعت خوانان نشیر الاسلام بانیان محفل نقباء محفل معززین علاقہ مہمانان گرامی زی احتشام حاضرین و سامعین و سامعات اجدا اے پاکیزہ اجتماع بسلسلہ مرکزی سالانہ عظیم و شان محفل ذکر مصطفیٰ و جشن علی المرتضیٰ چندرائے چونگی امر سدو لاہور دی سرزمین تے انعقاد پذیر ہے. میں انتہائی شکر گزار ہاں اج دی اس محفل مبارکہ دے بانی محترم المقام عزت ماب جناب الحاج حاجی محمد شبیر بھٹی صاحب محترم المقام عزت ماب جناب الحاج محمد عمران بھٹی صاحب عزیزم محترم المقام جناب علی عباس بھٹی صاحب محترم المقام عزت ماب جناب محمد مبشر علی بھٹی صاحب اور تمام بھٹی برادران محمد شہباز علی بھٹی صاحب ان تمام بھٹی برادران نے ہر سال دی طرح داتا دی نگری لاہور دے اندر ہر سال دی طرح بڑے تس کو احتشام نال اس عظیم و شان محفل دی مبارکہ دا انعقاد فرمایا. محترم المقام عزت ماب جناب حاجی نجیب الحسن اکبر صاحب ہر سال دی طرح بڑے رسول عربی صلی اللہ علیہ وسلم دے عشق دا ثبوت دے ہویاں تس کو احتشام نال بڑی محنت نال اس عظیم و شان لاہور دی سب تو بڑی اور مرکزی محفل ملا شریف دے انعقاد فرمایا جدے آپ احباب آستے 15 عمر دے ٹکٹ 5 عدد موٹر سائیکل اور 10 غلاف کعبہ دے تحائف بھی آپ بجے واسطے نے. میں دعا گو ہاں کہ رب تعالیٰ ان حراتان دا صدقہ جڑیاں نبی کریم نے غار ثور تے غار حراج گزاریاں اللہ میری اور آپ احباب دی آج دی رات قبول فرما کے ساڑے سارے واسطے ذریعہ نجات بنائے. میں اپنے والوں اور تہاڈے سارے والوں بھٹی برادران اور انہاں دے تمام اہل خانہ نو اس عظیم و شان مرکزی محفل میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم دے انعقاد دل دی اتھاہ گہرائیاں نال مبارکباد پیش کرنا. اسٹیج دی زینت سادات کرام آستان علیہ دولر شریف دے تاجدار تشریف فرمانے اور محدث قصوری رحمت اللہ علیہ دے جانشین حضرت علامہ مولانا مفتی محمد حامد علی قصوری صاحب آپ بھی تشریف فرمانے. نقیب محفل برادر مکرم و محترم جناب محمد بابر علی ہارونی صاحب آپ بھی تشریف فرمانے اور دیگر معززین جناب نقیب محفل بھائی محمد تسلیم صاحب صابری آپ بھی تشریف فرما. اللہ کریم دی بارگج دعائے اللہ سارے دی حاضری قبول فرمائے. پورے پاکستانی چون آپ احباب جوک در جوک تشریف لکے آئیو نبی پاک دے جوڑے پاکان دی خیرات اللہ کریم سارے نو ہر ہر قدم تے نیکیان دی ذخیرے عطا فرمائے. گرامی قدر حضرات وقت بہت زیادہ گزر گیا میرا دل کر دے کہ جلدی جلدی میں اپنی بات دا آغاز کر رہا. اج میرا دل کر دے میں نوجوانانو اپنے تہاڈے نبی دی جوانی سناواں. اللہ کرے کہ میری ملت دے نوجواناں تے حضور دی جوانی دا رنگ چڑھ جاوے. گرامی قدر حضرات قرآن مجید فرقان حمید دی آیت مبارکہ پڑھی رب تعالیٰ نے ارشاد فرمایا لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ. پنجابی دا سادہ جا ترجمہ ارشاد فرمایا تحقیق تہاڈے واسطے رسول اللہ وچ بہترین نمونہ ہے. گرامی قدر حضرات 124,000 کم و بیش انبیاء کرام علیہ السلام صفحہ ہستی تو تشریف لکے آئے. اللہ رب العزت نے سارے انبیاء نو لوگاں دی امامت واسطے لوگاں دی ہدایت واسطے مبعوث فرمایا مگر جدو یار دی واری آئی تے اللہ نے فرمایا لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ.
फरमाया एक मेरे यार की जिंदगी तुहाडे सारे वास्ते नमूना है। अर्ज की या अल्लाह एक जिंदगी सारे वास्ते नमूना किस तरह हो सकती है। फरमाया जे तू बादशाह है ओदी जिंदगी का मुतालिया कर जेड़ा मुसल्ले ते बह के रब दे दुआ जहाना ते बादशाही पिया करदा है। जे तू अमीर है फिर भी उस रसूल की जिंदगी का मुतालिया कर जिस रसूल ने फरमाया अगर मैं इशारा करा तो यह पहाड़ सोना बन के मुहम्मद के नाल नाल तुरिया करन। अगर तू गरीब है फिर भी उस रसूल की जिंदगी का मुतालिया कर जिस रसूल ने सारी जिंदगी एक बार भी पेट भर के खाना नहीं खादा, जिस रसूल के घर लगातार तीन दिन चूल्हा नहीं जलिया। अगर तू फकीर है फिर भी उस रसूल की जिंदगी का मुतालिया कर जिस रसूल ने फरमाया लोगो कयामत को सारे तो पहले अपनी कब्र चो मैं उठांगा। फरमाया लोगो वला फखरा मैनू इहदे ते नाज नहीं। फरमाया कयामत को सारे अंबिया ते उन्हां दीआं उम्मतां मुहम्मद दे झंडे दे तले होवणगीआं। वला फखरा मैनू इहदे ते भी नाज नहीं। फरमाया कयामत को जन्नत दा ताला मैं खोलांगा। वला फखरा मैनू इहदे ते भी नाज नहीं। पुछिया सोणिया फिर नाज काहदे ते? फरमाया अल फखरु फखरी, फरमाया मुहम्मद नू अपनी फकीरी उत्ते नाज है। अगर तू उस रसूल की जिंदगी का मुतालिया करें ताइयो ते अम्मा आशा फरमादियां एक दिन मैं चरखा पे करता ते मेरे हुजरे च बह के सैयद आलम अपनी ना लैने पाक नू टांके पे लगांदे ने। अब आशा वेख के रोई जा रही। सरकार ने वेख के फरमाया आशा क्यों रो रही? अर्ज की सोने खुदा दे अरशा ते सने जोड़ियां चढ़ जान वाले आ की पे कर दियो सोने अपनी लैन ते जोड़े नू टांके आपे लगा दियो। फरमाया आशा ये कल नू को बादशाह कवे मैं मिंबर ते बह के बादशाही करने वाले रसूल की सुन्नत पे अदा करना ते औ सड़क दे किनारे बैठ के जुतियां गंडन वाला मोची भी उठ के आखे मां भी मुहम्मद की सुन्नत पे अदा करना वा। फरमाया मैं तगड़ियां दा भी रसूल हाँ ते माड़ियां दा भी रसूल हाँ। आओ अज उस रसूल की जिंदगी का मुतालिया करिए। पढ़िए कुरान जो सुभान अल्लाह। फरमाओ सारे भाई मैनू नहीं पता शाम तो लैके हूं तक तुसा की कीता। मेरी बारी हूं आई है हमेशा की तरह आखिर से स्टेज वाले हो तुसी कड़ा शाम का बोलियो अपना ते नादे दा हाथ चो के उच्चा जो बोलो सारे सुभान अल्लाह। मैं दुआ करना या अल्लाह जिहड़ा सारे तो उच्चा बोलियो मेरे दा एक टिकट तो जरूर लैके जाओ। हुण जिहड़ा इस तो उच्चा बोले रमजान शरीफ आ रहा अपनी अम्मी नाल उमरा करके आओ। हुण जिहड़ा इस तो उच्चा बोले इस साल अपनी अम्मी ते अबू नाल हज करके आओ। या अल्लाह जिहड़ा इस तो उच्चा बोले अज रात समय ख्वाब च कमली वाला ही आ जावे ते तेरा की जांदा जिहड़ा इस तो उच्चा बोले जागदिया महफिल च सोने दा दीदार करा दे। थोड़ा होर जोर लगा के बोलो सुभान अल्लाह। फरिश्ते झुक झुक एक दूसरे नु कहन अज चंद्राए महफिल मिलाद हो रही ते सुनी सुभान अल्लाह पे आ दे। आ जड़ी ठंडी ठंडी मिठी मिठी ते मठी मठी आवाज चलती है ना ए मेरी तो हाथी आवाज मदीने लै जाए ते गुंबद खिदरा दा बोसा लेके अखे कमली वाले आ अखी वेख के आई रातों रात ढल गई तेरे गुलाम अज भी तेरिया रवा पे उड़ीक दे। माशाल्लाह अल्लाह ने जब यार की जिंदगी का जिक्र फरमाया खालिक कायनात ने रिजा फरमाया ला मुरक इल्ला हुम लफी अल्लाह ने परमा कमली वाले मैनू तेरी जिंदगी दी कसम है कमली वाले मैनू तेरी उम्र दी कसम है कमली वाले मैनू तेरी हयाती दी कसम है 1,24,000 तुम बेशमी आया है। अल्लाह ने किसी नबी दी कसम नहीं उठाई किसी दी जिंदगी दी अल्लाह ने कुरान च कसम ना चाही। जब मदनी दी वारी आई अल्लाह ने रिजा फरमाया ला मुरक इल्ला हुम लफी अल्लाह ने फरमाया कमली वाले मैनू तेरी जिंदगी दी कसम है फुलड़े दा ताजदार चिश्तियां दा इमाम हजरत पीर मेर अली शाह ने तर्जमे च फरमाया ते आ फरमांदे ने कोई मिसल न जानी दी ते कोई मिसल न जानी दी रबिया कसम खावे ओदी चढ़दी जवानी दी ए रबिया कसम खावे ओदी चढ़दी जवानी दी। अज मैं उस जवानी का जिक्र कर
जिन्हें समझ आई बोले सुभान अल्लाह। नौजवानों मक्का तुल मुकरमा दी वादी है ते मेरे नबी दी चढ़दी जवानी है। मक्का तुल मुकरमा दे अंदर एक औरत है जिन्हों लोग मलका है अरब कहते ने अरब दी मलका। जब औरत की कोई कदर नहीं मां दे नाल लोग अपने बाप दे फौत होवन तो बाद शादी कर लेंदे यानी मां दी कदर कोई नहीं। बहन इज्जत की निगाह नाल वेख्या नहीं जाता बेटिया नूं जिंदा दफन कर देंदे ने। बीवी की औकात ते बिल्कुल ही कोई नहीं। पैसे नाल बीवियां खरीद रहे मुआशरा जब औरत की कोई इज्जत नहीं ना मां ना बहन ना बेटी ना बीवी होने हवाले नाल उस मुआशरे ते गंदे मुआशरे ते अंदर भी लोग उस औरत नूं ताहिरा कहते हैं पाक औरत। मां मेरी ते तुहाडी रूहानी मां जिन्होंने लोग ताहिरा ते मलका ए अरब कहते हैं उहदा नाम है अम्मा खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा। जिन्हों अपनी अम्मी नाल प्यार है वह बोले सुभान अल्लाह। अजे भी हाथ चुके नहीं बोलिया मैं पता लगे मैं सरकार दे जूदे जागदे दीवाने च बैठा। अपना भी चुकना है ते नाल देता भी हाथ चुके बोलना सुभान अल्लाह। औरत नूं लोग ताहिरा कहंदे ने ते मेरे नबी नूं मक्के दे लोग सादिक ते अमीन कह के पुकार दे। अम्मा खदीजा फरमा दिया कि मेरी शादी हुई ते अल्लाह ने मैनू दो बेटे एक बेटी अता की ते मेरे शौहर फौत हो गए। फरमा दिया मैं दूसरी शादी की थी अल्लाह ने एक बेटी ते एक बेटा अता की ता वो भी शौहर फौत हो गए। आप फरमा दिया मैं दो मरतबा 25 साल की जवानी च बेवा हो गई। हुण मैं इरादा कर लिया कि मैं शादी नहीं करांगी। हुण मैं अपना कारोबार तिजारत क्योंकि दौलत इतनी कि मक्के दे सारे अमीरां दी दौलत एक पलड़े च रखी जाए ते हज़रत खदीजतुल कुबरा दी दौलत दूसरे पलड़े च रखी जाए ते आपकी कली दी दौलत सारे अमीरां तो ज्यादा सी। आप फरमा दिया मैं सोचिया कि हुण अपनी औलाद पाला ते तिजारत करा। नौजवान कद कद दिल आप दा उसाद होना ते मक्के दे बाद एक कखां दी कुली है उस कखां दी कुली च एक नौजवान है जिहदा नाम है वरका बिन नौफल। अम्मा खदीजतुल कुबरा दे चाचे दा बेटा है। आसमानी किताबां दा आलिम ते हाफिज है। कदे कदे अम्मा खदीजतुल कुबरा दा दिल घबरा जाना ते उस कखां दी कुली च चले जाना। उन्हें उठ के खड़िया हो जाना अरब दी मलका आई मेरी बाजी खदीजा आई। आपने फरमाना वरका बिन नौफल मैनू अल्लाह दा को कलाम सुना मेरे दिल नूं सुकून हो जाए। उन्हें कदे तौरात कदे जबूर कदे इंजील दी तिलावत सुनानी अम्मा खदीजा दे दिल नूं सुकून आ जाना। आप एक दिन वरका बिन नौफल दे करीब बैठियां ते वरका बिन नौफल ने आसमानी किताबां खोलियां ते कहन लगा बाजी खदीजा अज मैं तैनूं एक अजीब गल सुनावा। फरमा जी वरका ये आखो सुभान अल्लाह ते मैं भी सुनावा। बे मुर्शदा चुप रवे ते मुर्शद वाला बोले सुभान अल्लाह। हाथ चाह के बोलो सुभान अल्लाह। आज गला खराब हो जाए सुबह लोग पूछन तेरे गले नु की होया ते आख्या जे नबी पाक दी जवानी पे बयान होंदी सी मैं सुभान अल्लाह कहंदा रहा। नौजवान बरका बिन नफल कहन लगा बाजी खदीजा ओ जेड़ा सामने मक्का शहर है ओ जेड़ा दो पहाड़ा दे दरमियान मक्का शहर है इन आसमानी किताबां च लिखिया है इस शहर दे अंदर एक अल्लाह दा आखरी नबी आउण वाला। अम्मा खदीजा फरमान लगी है मक्के दा मुआशरा बड़ा गंदा मुआशरा है ए पुतां दी पूजा करने वाले लोग ने औरत दी कदर ना करने वाले नौजवान शराबा पीने वाले। अम्मा खदीजा कहन लगी हां इस गंदे मुआशरे च नबी किवें आवेगा। वरका बिन नौफल कहन लगा बाजी खदीजा तौरात च भी लिखिया है इंजील च भी लिखिया है जबूर च भी लिखिया है कि नबी आवेगा। अल्लाह ने कुरान च इस गल का जिक्र फरमाया फरमाया अल्लदीन यत्तबियून रसूलन नबियल उम्मी अल्लदी यजिदूनहु मक्तूबन इंदहुम फित्तौराति वल इंजील। अल्लाह ने फरमाया कि ओही नबी आया जिदा जिक्र तौरात च भी मौजूद सी ते इंजील च भी मौजूद सी। वरका कहन लगा तो रात इंजील च लिखे एक नबी आने वाला है इस मक्के च एक नबी आने वाला है। अम्मा खदीजा फरमा दी मैं उठ के घर आई ना ते रात नु लेटी ते मेरे मुकद्दर जाग पे।
आप फरमा दिया मैं लेटी अद्धी रात तो रात ढली ना ते आप फरमा दिया अचानक मेरी अख लग गई ते मैं ख्वाब विच वेखिया आप इरशाद फरमा दिया मैं ख्वाब विच वेखिया आसमान दा सूरज टूट के मेरी गोदी च आ गया मैं खदीजा फरमा दिया मैं ख्वाब विच वेखनी आ सूरज मेरी गोदी विच आया ते लोवां मशरिक च भी जांदियां ने लोवां मगरिब विच भी जांदियां ने आ फरमा दिया मेरी अख खुल गई बाकी सारी रात मैं आ फरमा दिया जाग दिया गुजार दीती सुबह हुई ते बरका बिन नौफल खुली आ गईया बरका बिन नौफल उठ के खड़ा हो गया कहन लगा बाजी खदीजा किधर आई आओ फरमान लगिया वे बरका मैं बड़ी परेशान अज रात मैं ख्वाब दे अंदर बैठे आए आसमान दा सूरज टूट के मेरी गोदी च आ गया ओदियां लोआ मशरिक च भी जा रही मगरिब च भी जा रही बरका बिन नौफल ने पुरानियां किताबा खोल लिया कदे किताबा दे बरके वेखदा है कदे अम्मा खदीजा दा चेहरा वेखदा है कहन लगा बाजी खदीजा याद कर मैं तेनों दसदा रहा मक्के च कला दा नबी आने वाला है आ फरमा दियां बे बरका मैनू याद है कहन लगा बाजी खदीजा तेरे ख्वाब दी तबीर है एक दिन बेड़ा तेरा आवेगा गोदी तेरी आवेगी बिच अल्लाह दा नबी आवेगा ते लोवां मशरिक च भी जानगियां मगरिब च भी जानगियां नारे तकबीर नारे रिसाल नारे तहकीक नारे हैदरी दोनों हाथ मोहम्मद के हुसन में उठाइए लड़ा उठाइए दोनों हाथ स्टेज वाले पिंडाल वाले आका के हुसन पे दोनों हाथ उठाइए लड़ा कोई हाथ नीचे ना रहे लाहौर वालों आका के हुसन पे दोनों हाथ लहराइए लड़ा लहराइए ना लहरा लहरा के नारे रिसाल नारे रिसाल माशाल्लाह जिंदाबाद अल्लाह अकबर सामने बिठा दे सामने वाह वाह क्या बात है हम तो सी पुछोगे आसी साहब अम्मा खदीजा ने ते ख्वाब च सूरज वेख्या ते उन्हें आख्या नबी आवेगा ये सूरज ते नबी पढ़ा कुरान जाखो सुभान अल्लाह तुसी नहीं बोले नहीं ते पढ़ मैं देना सी सुन्नी मां दा पुत्र बोले सुभान अल्लाह जिदा खाइए ओदा गाइए जिदी अम्मी ने दस के भेजा पुत्रा मैं तेनू पालिया ही मुस्तफा दे लंगर दे सुन्नी मां दा पुत्र बोले सुभान अल्लाह स्टेज वाले बहुत उच्चा बोलिया जे हाथ चुके मैनू पता लगे मैं अपने च बैठा हूं भाई अल्लाह ने फरमाया कमली बोलिया तेनों ऐसा चमकते चमकाउन वाला सूरज बना के भेजिया मियां मोहम्मद बख्श ने दत्तर जमें जो फरमाया आप फरमा देने सूरज वांग नरानी मैथा ते नजर न खिती जावे जे पत्थर दिल वाला तके ते अखी पानी आवे कुरान ने भी सूरज आख्या अम्मा खदीजा ने भी ख्वाब च सूरज ही वेख्या ते वेखन वाले सहाबा भी कहंदे ने का अन शम्स तजरी फी वजही इंज लगदा सी जिवें सूरज मुहम्मद दे मत्थे च चमकदा है
मियां साहब फरमाते ने सूरज वांग नूरानी मत्था। ਤੁਸੀਂ ਵੇਖਦੇ ਤੇ ਹੋਵੋਗੇ ਇਹ ਆਸੀ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਇੰਨੇ ਗਜਰੇ ਪਾ ਦਿੰਦੇ ਨੇ, ਰੋਜ਼ ਮਨਾ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਫੁੱਲ ਸੱਟ ਦਿੰਦੇ ਨੇ, ਇਹ ਕਿਉਂ ਕਰਦੇ ਨੇ? ਸੱਚੀ ਦੱਸਾਂ, ਇੱਕੋ ਹੀ ਜੁਮਲੇ 'ਚ ਦੱਸਾਂ, ਅਲੀ ਅਬਾਸ ਬੱਟੀ, ਚੰਗਿਆਂ ਦੇ ਲੜ ਲੱਗਿਆ ਮੇਰੀ ਚੋਲੀ ਫੁੱਲ ਪਏ। ਬਸ ਬਸ ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ, ਵਾਹ ਵਾਹ ਵਾਹ। जन्नत दीदार के काबिल ये कहां मेरी नजर है, ये उनकी मेहरबानी है कि रुख उनका इधर है। हाँ, बस साईं की मेहरबानी के रुख उनका इधर है, है? जिंदाबाद। दीदार के काबिल ये कहां मेरी नजर है, ये उनकी मेहरबानी है कि रुख उनका इधर है। ग्रामी कदर हजरात अम्मा खदीजा ख्वाब वेख्या ते जदों तबीब सुनी ते घर आईया ना, आप फरमा दियां हुण मैं घर आके ते मक्के दे सारे चौधरियों नूं अपने ख्वाब दे वजन ते तोल के वेख्या, जे मैं अबू लहब वल वेखा ते मैनूं ख्याल आवे है ते उह चौधरी रंग तो उहदा बड़ा गोरा है पर हरकतां दे उहदियां बड़ियां कमीनियां वालियां ने, जे अबू जाल वल सोचा ते अखां उह बणिया ते चौधरी फिरदा है पर है ते उह डाकू ते चोर ते लोगां दे माल लुट के खा जावण वाला। आप फरमा दियां जे उतबा उतैबा ते बात अखनस बिन शरीक उमैया बिन खलफ वाल वेखा ते आखा चौधरी तो बड़े बड़े ने पर इस काबिल तो नहीं है कि उन्होंने खाबा मैं आवा तो सूरज नबूवत वाले, फिर ये कौन है मक्के च? मक्के चो केड़ा जड़ा नबी बनेगा तो सूरज वांग चमकेगा तो लोवा मशरक के मगरब जावन गई। नौजवानों वक्त गुजरता जा रहा, इधर अम्मा खदीजा तुल कुबरा के भाई नाल नबी करीम की फुफो हजरत सफिया की शादी हो गई। हुण फुफो नबी दी ते भाभी खदीजा दी, ओई नबी पाक दी फुफो सफिया ने जिन्ना बचपन तो मेरे नबी नु बड़े चावां नाल पालिया। जदों नबी पाक मां दी गोदी च आए ना ते कमरे च जिहड़ी पहली औरत आई ओ एही हजरत सफिया सन, ते फरमा दिया मैं कमरे च वेख्या ते दीवा पिया बलदा है ते दीवे दी लो नजर ना आवे, जिधर वेखदी सां चानन मुहम्मद दा ही नजर आवेदा सी। ओ सफिया जिन्हें बचपन तो मेरे नबी नूं लाडा नाल पालिया, फुफियां प्यार ते करदियां ना भतीजियां नाल। नौजवानों हुण हजरत खदीजा वर्गी फुफो कोई नहीं, मुहम्मद वर्गा भतीजा कोई नहीं। जदों आईया ना भाभी बन के अम्मा खदीजा दे महल ते कदे कदे भाभी ते नंद ने कट्ठियां बैठना ना ते हजरत सफिया ने कदे कदे कहना खदीजा मेरा एक भतीजा है ते कोई ओ सोहणा, तुसीं बोले ही नहीं सुभान अल्लाह, जिन्हों सोहना लगता है तो बोले सुभान अल्लाह। जो किसी का आशिक हो गल उसे करदा, सौ सौ मकर बहाने पाके मरने ओदे ही मरदा। हजरत सफिया नु थोड़ा जा उच्चा बोलो, मैं पता लगे यार मैं सुन्निया दे इतने बड़े पाकिस्तान दे सब तो बड़े इज्तिमा च बैठा वा। अल्लाह री रिजा फरमाया हुवल्लज़ी युसव्विरुकुम फिल अरहाम कैफ यशाउ खलकस समावाति वल अर्द बिल हक व सव्वरकुम फअहसन सुवरकुम व इलैहि المصير لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم فتبارك الله أحسن الخالقين। इदा तर्जमा करा पंजाबी दे अंदर, तर्जमा ए बन गए हसीना जमीला दमो मोड़ दीता, हसीना जमीला दमो मोड़ दीता, मुहम्मद बना के कलम तोड़ दीता, कलम तोड़ दीता, मुहम्मद बना के कलम तोड़ दीता। अम्मा खदीजा फरमा दिया मैं पूछया सफिया तेरे भतीजे का नाम की है, फरमा लगी ओदा नाम मुहम्मद। एक बारी सारे बोलो मुहम्मद,
नहीं बोले मुहम्मद, एक बार फिर आखा जे मुहम्मद। अच्छा तुसी आखोगे आसी साहब क्यों कह रहे हो, हुन सारे बोलो सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम। सारी जिंदगी बंदा कवे ना मुहम्मद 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 मुहम्मद, कदे गौर कीता जी एक बार हुन सारे कहो अल्लाह, नहीं बोले अल्लाह अल्लाह अल्लाह। सारी जिंदगी अल्लाह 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 करते रहो, ऊपर वाला होंट ऊपर ही रह जाता है ते नीचे वाला नीचे ही रह जाता है। अर्ज की अल्लाह जी ऊपर ते नीचे वाले मिलना हो, फरमाया अल्लाह अल्लाह की मुलाकात नहीं होनी, मुहम्मद मुहम्मद कर मुलाकात हो जाए। लोग कहते ने सुननी नबी का इना नबी का नाम लेंदे ने, वो नबी नू अल्लाह नाल ही मिला देंदे ने। वो झलिया असी कौन होने नबी नू अल्लाह नाल मिलान वाले, असी नबी नू अल्लाह नाल नहीं मिलांदे, नबी सानू अल्लाह नाल मिलांदे ने। ये मुहम्मद मुहम्मद कितिया बेड़े पार होंदे। पहली बार जो अम्मा खदीजा दे कन्ना विच हजूर दा नाम पिया ना, जम दे मेरी ते तुहाड़ी अम्मी साढ़े कान च पता है अजान क्यों सुना दी है कि मेरे पुत्र दे पैर पै होंदे कन्ना च मुहम्मद का नाम पै जाए, इन याद रवे सारी जिंदगी मैं आया भी मुहम्मद के ना ते, ते मैं जाना भी मुहम्मद के ना ते। आरी बिला लो गिरी शाह फरमा दे जेड़े दिन जेड़े दिन उसे दिन दा रूह मेरी नो प्यार तेरे लुट खड़े। जिस दिन दा सा कलमा पढ़िया उस दिन दे सौदे नहीं हो गए साढ़े नबी पाक दे नाल। सोने तन भी तेरा ते मन भी तेरा। नौजवानों अम्मा खदीजा तुल कुबरा एक दिन बड़ी परेशान बैठियां, हजरत सफी आके कह लगी खदीजा क्यों परेशान है, ते आप कह लगी मेरा तिजारत दा हर साल काफिला मुल्क शाम जांदा है, सालाना अरबियां दा काफिला इस साल भी जा रहा है, पर मैं रोनी हाँ कि कोई मेरा शौहर नहीं मेरा जवान पुत्र भी नहीं, कौन मेरे कारोबार को संभाले, मैं लोगों को तनख्वाह दे के कारोबार करा रही हूँ, अद्धा माल खा जाते हैं अद्धा मैनू देते हैं, तो कारोबार च मुनाफा भी नहीं हो रहा, कोई मेरा भी होंदा तो जे मैं लोगों को कारोबार देव तो ना कोई दयानतदार है तो ना कोई अमानतदार है, किदे कोलो कारोबार करावा। हजरत खदीजा तुल कुबरा नो हजरत बीबी सफिया फरमा लगी खदीजा जे नाराज ना हो तो एक अमानतदार नो मैं भी जाननी हाँ। हजरत अम्मा खदीजा वेख के फरमा लगी इस गंदे मुआशरे च अमानतदार कितों आ गया, तो हजरत सफिया कह लगी खदीजा याद कर मैं तेनों कहनी हाँ मेरा एक भतीजा मुहम्मद है, उन्होंने लोग सादिक ते अमीन कह के बुलाते ने। अम्मा खदीजा फरमा दी अच्छा, तो सफिया फरमा लगी खदीजा जे आखे तो मुहम्मद नू बुलावा, फरमाया बुलाओ। हुण मेरी मिल्लत दे नौजवानों इधर चढ़दी जवानी मेरे नबी दी 25 साल दी, पुत्र 25 साल का होवे ना ते मापे सिर ते ना हो ते चाचे ते फुफियां ते तायां नो ए फिकर होंदी है कि पुत्र जवान हो गया कारोबार की करेगा, इहदी शादी किवें होवेगी, इह जिंदगी नू किवें लैके टुरेगा। मेरे नबी जवान होए ते हजूर दे चाचे ते फुफियां नू भी आ ही फिकर सी कि सोना जवान हो गया है, हुण मां बाप दे सिर ते कोई नहीं, कारोबार की होवेगा, शादी किहदे नाल होवेगी। तू आवाज आई कमली वाले आ तू मेरे बूहे ते बैठा रहे, जे कायनात दी मलका टुर के तेरे बूहे ते ना आवे मैनू मुहम्मद रब कौन आखेगा। अम्मा खदीजा ने पैगाम भेजा हजूर नो के जरा मेरे महल आया जे। हुन अम्मा खदीजा तुल कुबरा दी एक बचपन दी सहेली सी जिहदा नाम सी नफीसा। अम्मा खदीजा तुल कुबरा ने नफीसा नो भी बुला लिया ते बरीक जिहा पर्दा दरम्यान च इधर अम्मा खदीजा नफीसा ते हजरत सफिया बैठियां, ओ सामने दरवाजा जिथे हजूर ने गुजर के अंदर आना सी। नौजवान सारे दरवाजे वाल वेख रहे जदों मेरे नबी खरामा खरामा टुरे टुरे पहली बार अम्मा खदीजा के महाले च आए ना, ते इस तरह करके जदों दरवाजा खुलिया ना ते अम्मा खदीजा फरमा लिया मेरी पहली निगाह रुखे मुस्तफा ते पई ना ते दिल हो गया, दिल आ गया। हुन अम्मा खदीजा दी पहली निगाह जद रुखे मुस्तफा ते पई ना, पढ़ा जे आखो सुभान अल्लाह
ਤੁਸੀਂ ਸਪੀਕਰ ਅੱਗੇ ਖਲੋ ਜਾਓ ਤੇ ਮੈਂ ਤੇਰਾ ਨਾਮ ਨਾ ਪੜ ਬੈਠਾ ਫਿਰ। ਅਮਾ ਖਦੀਜਾ ਫਰਮਾਦੀ ਮੈਂ ਵੇਖਿਆ ਇੱਕ ਮਾਹ ਮਦਨ ਗੋਰਾ ਸਾ ਬਦਨ ਨੀਚੀ ਨਜ਼ਰਾਂ ਕੁਲ ਕੀ ਖਬਰਾਂ ਇੱਕ ਮਾਹ ਮਦਨ ਗੋਰਾ ਸਾ ਬਦਨ ਨੀਚੀ ਨਜ਼ਰਾਂ ਕੁਲ ਕੀ ਖਬਰਾਂ ਇੱਕ ਮਾਹ ਮਦਨ ਗੋਰਾ ਸਾ ਬਦਨ ਨੀਚੀ ਨਜ਼ਰਾਂ ਕੁਲ ਕੀ ਖਬਰਾਂ वो दिखा के थपन वो सुना के सुखन मोरा फूंक दिया सब तन मन धन। अम्मा खदीजा फरमा दिया ने कमली वाले दे रुखे अनवर दे जेड़े बेरे मेरी पहली निगाह पई फरमा दिया मैं वेख हैरान रह गई इत्ते ओही मेरे ख्वाब वाला सूरज पिया आंदा है। नबी करीम अले सलाम आके पर्दे दे सजाने बैठ गए अम्मा खदीजा मेरे नबी दा चेहरा वेखी जा रही। नबी करीम ने फरमा फुफो जान मैनू क्यों बुलाया जे हजरत अम्मा खदीजा फरमा दिया जी मैं बुलाया मेरा तिजारत का काफिला कारोबार फरमाया खदीजा मैं तेरा कारोबार बड़ी दयानत अमानतदारी दे नाल संभालांगा। अम्मा खदीजा दिल खबरा ने फरमाया सुनिया तनखा कितनी लवोगे इधर अम्मा खदीजा दे लबा च अल्फाज निकले मेरे नबी दी हाशमी रग फड़ के गई फरमाया उठ के फरमाया खदीजा असी को तनखावा लैन वाले लगने इना फरमा के मेरे नबी टुर पे। अम्मा खदीजा आवाज दे के फरमा दिया ने मोहम्मद ठहर जाओ तुसी कि मैं राजी हो फरमाया मैं तेरा माल अमानदारी नल बेच के आवांगा जेड़ा मुनाफा आ जाए अद्धा तुहाडा अद्धा साडा। अम्मा खदीजा हाथ जोड़ के कहन लगिया वे सोने जिथे दिलां दे सौदे आ जाओ न मालां दे सौदे नहीं करी नारे तकदीर नारे रिसाल नारे रिसाल नारे तहकीक नारे हैदरी नारे गौसिया ताजदारे खत्मे नबूवत। हाथ चुक के बोलो मोहम्मद नु जिंदाबाद। ताजदारे खत्मे नबूवत ताजदारे खत्मे नबूवत ताजदारे खत्मे नबूवत। नौजवानों अम्मा खदीजतुल कुबरा ने आख्या जी मैनू मंजूर है मैनू कबूल है। जेडे वेले काफिला टुरन दा वेला आया ना ते मक्के दे सारे ताजर अबू जहल अबू लहब उतबा उतैबा शैबा उमैया बिन खलफ अखनस बिन शरीक सारे वड्डे वड्डे ताजर अपना समान उस तिजारत दे काफिले च लेके आए ते सारे दा समान एक पलड़े च अम्मा खदीजा दा कली दा समान एक पलड़े विच ते आप दा कली दा समान सब तो ज्यादा। नौजवानों जेड़े वेले टुरन दा वेला आया ना काफिला मुल्के शाम वाल जा रहा अम्मा खदीजा दा एक गुलाम सी जिहदा नाम सी मैसरा उन्हें पिछले कमरे च लै गईआं ते बिठा के फरमा लगियां मैसरा हर साल मेरा सामान है तिजारत तू लैके जाना है इस बार भी लैके जाना है पर अगे तू जाना है मालिक बन के हुण जाना है किसी का गुलाम बन के। मैसरा उठ के खलो गया कह लगा खदीजा मैं तेरा गुलाम हाँ मैं नहीं किसी दियाँ गुलामियाँ करनियाँ मैनू किदा गुलाम बनावा लगी है। अम्मा खदीजा खिड़की खोल के ना ते तेरे मेरे नबी वाले इशारा करके फरमाया तू उन्हां दा गुलाम बनना है। मैसरा दी निगाह जद रुखे मुस्तफा ते पई ना ते भस के ते बैठ के कह लगा खदीजा जे इहदी गुलामी करनी है फिर तेनों कहन दी लोड़ ही नहीं इहनू वेख के गुलामी करन नू दिल पिया करदा है। हाय हाय अम्मा खदीजा फरमा दिया मैसरा पैसे मैं तेनों पहले नालों डबल देवांगी मेरा एक कम करके आवें। कह लगा की आपने फरमा के जो सफर च जावे तो मुहम्मद का साया कोई नहीं पर साया बन के मुहम्मद के नाल नाल रहना है। देखी मुहम्मद उठते किवें बैठते किवें टुरते किवें किरदार किवें दा। बुजुर्ग लोग कहते हैं कि किसी इंसान का किरदार विखना हो तो उसने सफर करके देखो सफर च इंसान की हकीकत खुल जाती। अम्मा खदीजा ने फरमाया बड़े महीने तो कट्ठिया रह के आना तेरा मुहम्मद का किरदार वेख के आ मैं सुनया कि मक्के दे लोग इन्हों सादिक ते अमीन कहते हैं मैं देखा भला वाकई सादिक ते अमीन है
इधर अम्मा खदीजतुल कुबरा ने मैसरा दी ड्यूटी लगाई, उधर मेरे नबी दे चाचे थाए फुफियां सारे इकट्ठे हो गए, सारे रो रहे। अज पहली बार मेरे नबी कारोबार करने वास्ते मुल्क शाम वाल जा रहे, मक्के तो जा रहे, सारे रो रहे। नौजवानों नबी करीम दे सारे खानदानों नबी करीम दी अम्मी दी याद आ रही, नबी करीम दे अबू दी याद आ रही। अज कदे मुहम्मद अम्मी जिंदा बड़े चावा नाल टोर दी, कदे अज बाबा जिंदा बड़े चावा दे नाल टोर दे। मेरे नबी नूं भी अपने मापिया दी याद आ रही। अज कदे मेरे मापे जिंदा आंदे, मेरा मां मत्था चमके मैनूं टोर दी। मेरे नबी नूं अपनी अम्मी ते अबू दियां यादां आ रही। आरफे कड़ी फरमांदे ने मां मरे त्याए मापे मुकेदे वीर मरन बेड़ा वेला, के बाप मरे ते मुहम्मद बख्शा ते मुख जांदा जे सोना टुरे आओ। मैनू पहले दिहाड़े सोने दियां उड़ीकां लग गई। नौजवान इधर कमली वाले जा रहे। अम्मा खदीजा फरमादियां दिल च आवाज़ां आ रही, रो के कहदियां रब्बा जांदे दी कंड वखाई, आंदे दा चेहरा वखा देवी। नौजवानों मेरे नबी जड़े वेले मक्के चो विदया होए, सारे मक्के वाले ने विदया कीता। अम्मा खदीजा महल दी छत ते जाके विदया कीता। जड़े वेले काफिला मक्के दोबारा आया, अचानक काफिला रुक गया। मेरे नबी मैसर नूं बुला के परमा काफिला क्यों रुके आई? कहन लगा दो ऊंट बीमार हो गए ने, काफिला अगे अगे जांदे ऊंट पीछे पीछे जांदे ने। मेरे नबी ने फरमाया ऊंट ले आओ या मैनू ले जाओ। कह लगा ऊंटा तू उठया नहीं जा रहा। नबी करीम टुरे टुरे ऊंटा दे करीब आए। सीरत निगार लिखदे ने मेरे नबी ने ऊंटा दी कंड ते हाथ मुबारक फेरे। नसरा कहंदे मैं वेखिया रान रह गया, अगे काफिला अगे ऊंट पीछे ने, हाथ मुहम्मद दे लग गए। काफिला पीछे पीछे वे ऊंट अगे अगे। या अल्लाह जेड़ा उच्चा बोले अपनी अम्मी नूं अम्मी जी ते अबू नूं अबू जी कह के बुलावे करे। हुण जेड़ा इस तों उच्चा बोले या अल्लाह पंज वक्त दा बाद जमात नमाजी हो जावे। या अल्लाह जेड़ा इस तों उच्चा बोले उहदे सगीरा कबीरा सारे गुनाह ही माफ फरमा दे। माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह। क्या बात है, क्या बात है। एक मरतबा ऐसे नारा लगाओ लाहौर वालों, इसकी जरा आवाज दीजिए बड़ साहब। एक मरतबा जो खादम हुसैन रिजवी का गुलाम है, मोहम्मद का नौकर है, जरा दोनों हाथ उठाइए, उठाइए जरा। आज रब्बे काबा की कसम लब्बाई की सदा गूंज उठे चंद्राए लाहौर में, कोई हाथ नीचे ना रहे। उठाओ दोनों हाथ, लब्बाई वाला हाथ उठाए बस, दूसरा हाथ ना उठाए। दोनों हाथ उठा के लब्बाई का नारा, आज लाहौर की फजा गूंज उठे। दोनों हाथ उठा के हर बंदा बोले लब्बैक। नीचे बैठ के जरा बैठ जाइए, मगर दोनों हाथ उठाइए जरा। आपको मोहम्मद की इज्जत का वास्ता, स्टेज वाले भी उठाओ दोनों हाथ। आज चंद्राए की फजा लब्बाई के नारों से गूंज उठे, उठाइए दोनों हाथ, कोई हाथ नीचे ना रहे। स्टेज वाले पिडाल वाले इतनी ऊंची लब्बाई कहो, मदीने वाला करम फरमा दे, मिलके वाला लब्बैक लब्बैक लब्बैक। ताजदार ए खत्म नबूवत,
تاجدار ختم نبوت تاجدار ختم نبوت نعرہ رسالت آستانہ علیہ چورا شریف آستانہ علیہ چورا شریف ہون سارے انجی رل کے بولو سبحان اللہ جنہوں نبی پاک دی جوانی سن کے مزا تے لطف آ رہے ہو بولے سبحان اللہ ایک دن نا حضرت ابو ہریرہ بڑے پریشان بیٹھے نبی پاک نے فرما ابو ہریرہ کیوں پریشان ہے عرض کی تھی یا رسول اللہ میرا اونٹ ٹردا ہی نہیں حضور نے فرما ذرا لے کے آؤ نا وہ لے کے آئے تے نبی پاک نے اپنے پاؤں دی ایڑی مبارک اونٹ دو دن بعد ملے تے حضور نے فرمایا ابو ہریرہ اونٹ دا کی حال ہے عرض کر دے نے سونے اگے ٹردا نہیں سی ہن رک دئی ہاتھ مصطفیٰ دے لگ جاون مسرا کہندا ہاتھ محمد دے لگے تے میں ویکھیا قافلہ پیچھے تے اونٹ اگے کہندا مینوں خیال آیا اے گل جا کے خدیجہ نو سناواں گا نوجوان ٹریا ٹریا قافلہ جدوں ملک شام دے قریب بصرہ شہر دے اندر آیا نا تے بصرہ دے شہر دے قریب ایک ریگستان ہے اوتھے ایک پستے دا درخت ہے وہ اج بھی موجود ہے اردن دے اندر اج بھی وہ پستے دا درخت موجود ہے 1500 سال بعد اج بھی وہ محمد عربی دی دید کرن والا کھلوتا ہو ہے تے سننی اج بھی انہاں درختاں دی چھاواں دا جا کے ادب کردے نے او جنہاں درختاں دی چھاواں تھلے ساڈا ماہی آرام کر گیا ہے وہ درخت دے نیچے جا کے قافلہ رکیا تے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام تھوڑی دیر واسطے آرام فرماون واسطے نا تھوڑی دیر آرام فرماون واسطے اس درخت دے نال ٹیک لگا کے بیٹھے سامنے ایک عیسائیاں دا گرجا اس گرجے دے اندر عیسائیاں دا ایک پادری جدا نام بعض نے نستورا تے بعض نے بہیرا لکھیا او ٹریا ٹریا باہر آیا جدی 100 سال تو 400 سال بعد نے لکھیا عمر ہے باہر آ کے نا تے میسرا نو کہن لگا او جڑا درخت دے نیچے رام پہ کر دے اے سونی شکل والا کون ہے میسرا کہن لگا اے تینو بعد وچ دساں گا پہلے تو دس ایتھوں اسی ہر سال گزرنے آ تے تینو 100 سال کئی 100 سال اس ریگستان چ گزر گئے تو کسے نو کدے پانی نہیں پوچھیا کھانا نہیں پوچھیا حال نہیں پوچھیا تے اج بار کیویں آیا ہے کہنے لگا سچی دساں تے اوناں واسطے آیا میسرا حیران ہو کے تے نستورا یا بحیرا راہب نو پوچھ دے تو انہاں نو کیویں جاننا ہے کہنے لگا پہلے دس دا نام کی ہے میسرا نے آکھیا اونج نام محمد ہے پر لوگ انہوں صادق تے امین کہندے نے اے مکے دے سرداراں دا پتر اے قریشیاں دے سردار دا بیٹا اے کعبے دے متولی دا پوتا اے ایدی صورت بھی سونی تے سیرت بھی سونی اے نوجوانوں میسرا کہندا جدو میں سنیا تے راہب دی اکھاں چتھرو آ گئے تے رو کے کہن لگا تینوں ایک گل دساں پتے دی تے میسرا کہندا جی کہن لگا میسرا مینوں رب کعبہ دی قسم اے جڑا درخت نال ٹیک لگا کے بیٹھائی ادا نام محمد ہے ساڈیاں کتاباں وچ لکھیا ہے اللہ دا آخری نبی اے اللہ دا آخری نبی ہے نوجوان میسرا کہن لگا اے راہب تو کیویں جاننا ہے کہن لگا اج تو کئی 100 سال پہلے میں کتابا چ پڑھیا سی اس درخت دے نال محمد نے ٹیک لگانی کہن لگا میں ایتھے آ کے اپنی عبادت گاہ بنا لئی کئی 100 سال میں ایتھے وی عبادت کردا رہیا کہن لگا رب کعبہ دی قسم ہے عبادت دا بہانا میں محمد دی راہ چ کلی پا کے بیٹھا رہا کہن لگا یاد رکھی او جڑا درخت دے نیچے بیٹھا اے نا محمد ہے نا اے اللہ دا آخری نبی ہوے گا آخری نبی ہوے گا میں ایدیاں ہی راما ویچ ایدیاں اجازت ہوئے تے پیرے باہو دے دربار دے چکر لگوا کے لیا ہوا کیا بات ہے نہیں بولے سبحان اللہ چلو پھر کدے پڑھ لوا گے کیا بات جڑا ہاتھ نہیں نہ چکدا نال دا بیلی پھڑ کے جگا کے ہلا کے بولو سبحان اللہ اسٹیج والے رونگ نہ مارو تے اچھا بولو سبحان اللہ جدی ماں نے اللڑ بلڑ باوے دی لوری تے پالے چپ رہے جدی ماں درود دیاں لوریاں تے پالے او بولے سبحان اللہ سبحان اللہ عرباں دے سلطان نے فرمایا میں کو جی
ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਆਇਆ ਬਰਸਾਉਣਾ ਤੇ ਮੈਂ ਕਿਵੇਂ ਉਸ ਨੂੰ ਪਾਵਾਂ ਵੇੜੇ ਮੇਰੇ ਉਹ ਪੜ ਆਇਆ ਦਾ ਨਾਲ ਹੀ ਕਈ ਲੱਖਾਂ ਸੀ ਲਿਆਏ ਪਾਵਾਂ تقدیر شاباش یا رسول اللہ یا علی زندہ باد اللہ محمد چار یار حاجی خواجہ قطب فرید اللہ محمد چار یار حاجی خواجہ قطب فرید ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਓ ਜਿਹੜਾ ਬੈਠਾ ਹੈ ਨਾ ਇਹਦੀ ਰਾਹ ਚ ਮੈਂ ਕੁੱਲੀ ਪਾ ਕੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਗੁਜ਼ਾਰੀ ਬੇੜੇ ਮੇਰੇ ਵੜਦਾ ਨਹੀਂ ਤੇ ਮੈਂ ਲੱਖ ਵਸੀਲੇ ਪਾਵਾਂ ਨਾ ਮੈਂ ਸੋਨੀ ਤੇ ਨਾ ਗੁਣ ਪੱਲੇ ਤੇ ਕਿਤੇ ਰੋਂਦੇ ਨਾ ਮਰ ਜਾਵਾਂ ਹੋ ਲੋਕ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਫਿਰ ਪੜਿਆ ਜੇ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਕੀ ਜਾਂਦਾ ਪਰ ਮੈਂ ਚਲੋ ਪੜ ਦੇਣਾ ਮੇਰੇ ਮੋਹਤਰਮ ਬਜ਼ੁਰਗਵਾਰ ਜਨਾਬੇ ਮੁਹੰਮਦ ਨਵਾਜ਼ ਗੌਂਦਲ ਸਾਹਿਬ ਹਾਜੀ ਸਾਹਿਬ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਹਮਜ਼ਾ ਨਾਈ ਭਾਈ ਸ਼ਾਮ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਬੜੀ ਡਿਊਟੀ ਦਿੱਤੀ ਔਰ ਨੂਰ ਕਾ ਸਮਾਂ ਇਸਲਾਮਾਬਾਦ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੀ ਸਭ ਤੋਂ ਬੜੀ ਮਹਿਫਲ ਇਤਨੀ ਬੜੀ ਮਹਿਫਲ ਕਰਵਾ ਕੇ ਅਤੇ ਉਸ ਦਿਨ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਪਿਛਲੇ ਹਫ਼ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਜਿਹਨੂੰ ਪੰਜਾਬੀ 'ਚ ਕਹਿੰਦੇ ਨਾ ਬਹਿ ਜਾ ਕਰਵਾ ਦਿੱਤੀ ਅੱਲਾ ਕਰੀਮ ਉਮਰੇ ਖਿਜ਼ਰੀ ਅਤਾ ਫਰਮਾਏ ਅਤੇ ਉਹ ਵੀ ਨੌਕਰੀਆਂ ਕਬੂਲ ਕਰੇ ਅਤੇ ਆਹ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੌਕਰੀਆਂ ਭੱਟੀ ਬਰਾਦਰਾਂ ਕਰ ਰਹੇ ਅੱਲਾ ਇਹ ਵੀ ਕਬੂਲ ਫਰਮਾਏ ਸਾਰਿਆਂ ਤੇ ਨਹੀਂ ਬੋਲਿਆ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਬਈ ਜਿੰਨੀ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਬਚ ਗਈ ਮੈਨੂੰ ਦੇ ਦੇ ਮੈਂ ਨਾਲ ਲੈ ਜਾ ਹੱਥ ਚੁੱਕੇ ਬੋਲੋ ਆਹ ਜਿਹੜਾ ਵੇਲਾ ਹੋ ਗਿਆ ਨਾ ਆਹ ਜਿਹੜਾ ਵੇਲਾ ਹੋ ਗਿਆ ਦੁਨੀਆਦਾਰਾਂ ਦੇ ਸੌਣ ਦਾ ਤੇ ਅੱਲਾ ਵਾਲਿਆਂ ਦੇ ਜਾਗਣ ਦਾ ਵੇਲਾ ਹੋ ਗਿਆ ਅੱਜ ਆਹ ਇੱਥੇ ਵੇਲਾ ਜਿੱਥੇ ਅੱਲਾ ਵਾਲੇ ਖਰੀਦਾਰੀ ਕਰਦੇ ਨੇ ਜਾਓ ਵੇਖ ਲਓ ਸਾਰੇ ਬਾਜ਼ਾਰ ਬੰਦ ਹੋ ਗਏ ਸਾਰੇ ਬਾਜ਼ਾਰ ਬੰਦ ਹੋ ਗਏ ਤੇ ਉਹਦੀ ਰਹਿਮਤ ਦਾ ਬਾਜ਼ਾਰ ਖੁੱਲ ਗਿਆ ਅੱਜ ਅੱਲਾ ਵਾਲਿਆਂ ਦੀ ਖਰੀਦਾਰੀ ਦਾ ਵਕਤ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਸਪੀਕਰਾਂ ਸਾਹਮਣੇ ਮੇਰਾ ਬਾਈ ਇੱਧਰ ਆ ਜਾਓ ਮੈਂ ਤੰਗ ਹੋ ਰਿਹਾ ਮੈਂ ਮਦਰ ਚਾਹੁੰਦਾ ਮੈਂ ਕਹਿਵਾਂ ਤੇ ਨਾ ਪਰ ਮੈਂ ਮਜਬੂਰ ਹਾਂ ਬਾਈ ਖਤੀਬ ਨੂੰ ਜਦ ਤੱਕ ਕੰਨਾਂ ਵਿੱਚ ਆਪਣੀ ਆਵਾਜ਼ ਨਾ ਆਵੇ ਉਹ ਖਿਤਾਬ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ ਇਹ ਮੈਂ ਮਾਜ਼ਰਤ ਖਾਵਾਂ ਇਹ ਮੇਰੀ ਮਜਬੂਰੀ ਹੈ ਬਾਈ ਅਰਬਾਂ ਦੇ ਸੁਲਤਾਨ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਮੈਂ ਕੋ ਜੀ ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਆਇਆ ਪਰਸੋਨਾ ਮੈਂ ਕਿਵੇਂ ਉਸ ਨੂੰ ਨਾ
नारे रिसालत, नारे रिसालत, नारे तहकीक, नारे हैदरी, नारे गौसिया, ताजदारे खत्म नबूवत, ताजदारे खत्म नबूवत, माशाल्लाह। अच्छा जी, सुभान अल्लाह, वाह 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 वाह, बिस्मिल्लाह बेटे, जिंदाबाद। ठीक जिंदाबाद अल्लाह। हाज साहब शुक्रिया। हमदा साहब बट्टी बरादरान मैसरा कहता जो मैं पादरी की गल सुनी तो मैं ख्याल आया आ भी गल जाके खदीजा सुनावांगे। मैं एक गल वैसे सुनावा तो मैं कई घंटे लगते हैं मगर मैं इख्तिसार ना क्योंकि मैं पैगाम आया सुरंगी भी सुनाओ तो सारी तो नहीं चलो पर थोड़ी जरूर सुनावांगे। वैसे अज मैं लैके नहीं आया। चलो काफिला जो मुल्के शाम पहुंचा तो मैसरा कहें मैं समान बाजार लगा रहा सारे ताजर अपनी अपन दुकाना सजा रहे केंद्र अगे असी दुकाना सजा के मुनादी करा के ते फिर बैठते सी कोई कोई गाहक आना केंद्र अज अजे मुनादी भी नहीं कराई समान भी नहीं लगया बस मुहम्मद मेरे कोल खलो गए तो जोड़ा इधरों गुजरे वह भी मेरी दुकान से जोड़ा इधरों गुजरे वह भी मेरी दुकान से कहिंदा मैं समान बेचना शुरू कर दिता तो मैं हैरान हो रहा कि इतने गाहक कितारा लग गई कहिंदा अज तो मैं ऐलान नहीं कराया तो इतनी दुनिया कितों आ गई कहिंदा लोग कितारा च खड़े हो गए मैं समान बेच रहा तो कहिंदा हैरत दी जाए कि अगे लोग सौदेबाजी करते हो कोई मेरे ना बारगेनिंग भी नहीं करता मैं जितनी कीमत मांगना लोग उतनी कीमत के मंग लैके सौदा खरीदी जा रहे कहिंदा मैं थोड़ा जहा हर समान की कीमत वधा दी फिर भी कोई ना बोले कहिंदा मैं होर वधा दी फिर भी कोई ना बोले कहिंदा मैं कीमत डबल कर दतियाँ फिर भी कोई ना बोले कहिंदा लोग सामान खरीदी जा रहे दोपहर हो गई अचानक कमली वाले अंदर खेमे च आराम करन गए कहिंदा हुजूर की गए सारे ही गए कहिंदा मैं सोची पै गया लोग ते गाह किधर गए कहिंदा वक्त गुजरिया थोड़ी देर के बाद एक बाबा आया एक कंबल पसंद करके कहन लगा मैसरा एक कंबल कितने दा है मैसरा कहिंदा मैं डबल कीमत दसी ते बाबे घोरी पा के गुस्से ना मेरे वल वेखिया ते कहिंदा मैनू कहन लगा ये तुसी मक्की बड़े महंगे नहीं हो गए मैसरा कहिंदा मैनू ख्याल है सुबह दा ते बोलिया कोई नहीं ये क्यों बोलिया है कहन लगा बाबा ये मैं कंबल इतने का बेचना है गर्मा गर्मी हो गई तो लोग कट्ठे हो गए तो बाबा कहन लगा मैं सुनया है तेरे मक्के च एक काबा है वह काबे च 360 पुत ने किसे वड्डे बुत की कसम चुक के कंबल इतने दा है मैं इतने दा खरीद लवांगा हाजी साहब बाबे दे लबां च इतने अल्फाज निकले ते अंदर कमली वाले दे लबां च कन्ना दे विच तुसी अल्फाज पए ना कौलां दे वाली बड़े जलाल नाल खैमे च बारे आए नाले आके फरमांदे ने बाबा सौदा खरीदना ही खरीद नहीं खरीदना ना खरीद असा कदे झूठे रबा दियां कसमां नहीं चुकियां बाबे दी निगाह जड़े वेले कमली वाले दे रुखे अनवर ते पई हाथ जोड़ के कहन लगा सोनिया गुस्सा ना कर जिवें आखेगा उवें कर लवां जिमें आखेगा वे कर लवांगे नसरा कहिंदा मैं हैरान रह गया बाबा डबल कीमत कंबल खरीद के लै गया मैनू फिर पता लग्या माल नहीं पिया वेखदा मुहम्मद दा जमाल पिया वेखदा है हाय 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 लो मेरी सारी तकरीर एक पासे ते मेरा आ जुमला एक पासे चंद्राए आने वाले हो सारी दुनिया दे हसीना दा जमाल एक पासे ते मेरे माही दी जुल्फ दा वाल एक पासे नारे तकबीर नारे तकबीर नारे रिसालत नारे रिसालत कद काट सूरत बदंदर बनावट कद काट सूरत बदंतर बनावट खत्म हो गई जे सोने ते सजावट किसे माने हो जाया पुत नहीं जे जनेया जरा नाल अपनी
मर्जी दे बनया मुसव्वर ने मासा कसर नहीं दित्ती बड़ी रीत दे नाल तस्वीर खिंची हसीना जमीला दा मुगोड दिता मुहम्मद बना के मैं गल दरा थोड़ी जी बनावट करा हाजी साहब ने हमजा साहब ने शाहजी ने बट्टी बरादरा ने कोठी बनानी होवे ते कहणगे यार को मिस्त्री दसो कोई ठेकेदार बुला के तुसी आखो यार मैं तेरे को कोठी बनवानी है तो कोई अपनी कारीगरी ते वखा वो एक कोठी वखा के कहेगा आओ कोठी मैं बनाई आओ भी मैं बनाई आओ मस्जिद मैं बनाई आओ मीनार मैं बनाया ते आखिर ते कोठी वखा के कहेगा कोठियां मैं बड़ियां बनाईया पर इंज दी मैं कदे नहीं बनाई बिला तशवी कह रहा अल्लाह ने आदम ता ईसा सारे नबी भेज के ना आखिर ते कमली वाला वखा के फरमाया बनाए मैं भी बड़े ने पर इंज दा मैं भी कोई नहीं जब बना इंज दा मैं भी कोई नहीं जब बना यार जिंदाबाद सारे दे समान बाकी ते मखदी जदो सारा ही वेक गया आए हाय बोले नहीं सुभान अल्लाह थोड़ा जा हौला बोलो बार आवाज नहीं जानी चाहिए हाथ नहीं चुकना मत किधरे को शहीद ना हो जाए तुसी सोचदे हो कि आसी साहब एडी लंबी तकरीर कर छड़ी मैं की करा प्रेशर ही बड़ा पीछे भाई वो कहंदे ने आसी साहब पूरे 5 बजे तक करनी है मैं आख्या यार 5 बजे ते अजाना भी फजर दी हो जाणी कहंदे ने लगे रहो भर नहीं मैं तुहाडा इम्तिहान बिस्मिल्ला मेरे बेटे मगर मैं ना इम्तिहान लैना ते ना तुहानू देना भाई अपना मैं जल्दी जल्दी बात समेटा इधर काफिला वापस आया ना हाजी साहब मक्के ओ ऊपर वाली छाती अम्मा हलीमा अब्दा मां खदीजा ने चढ़ जाना ते उस राह वाल वेखना जिहड़ा राह मुल के शाम तो मक्के वाल आउंदा है ते फरमांदी है कदों आवेगा कदों आवेगा कदों आवेगा इत्थे मैं एक छोटी जी गल करा जिन्हां नू किसे माही दी उडीक होवे ना सिक होवे ना ताग होवे ना उड़ीक होवे ना सदर होवे ना अच्छा जी वो भी कर देने जी बड़िया फरमाइश इतने आ गया मैं इतने ही रख के सारा कुछ पढ़ना होना नीवी जगह खलो के नहीं उची जगह खलो के ना ते माही दिया रामा उड़ीकते ने पता क्यों मियां साहब फरमाते ने मियां मुहम्मद बख्श आप फरमाते ने मैं एक दिन बाग च गया ते फल दा दरखत ते टहनियां लटक रही ते विच इक सरू दा बूटा ते सिद्ध ही अकड़ के खलोता करीब जाके फरमाते ने तेरी बरादरी झुक के खड़ी तू बड़ा अकड़ के खलोता है ते आप फरमाते ने उहदे चों आवाज़ आई मुहम्मद बख्शा इन्हां नूं यार मिल गया मैनूं उड़ीकां लगियां होईआं ने पता लगया जिन्होंने उड़ीका होना वो नीवे नहीं उच्चे हो के यार दियाँ रवा उड़ीक दे अम्मा खरम खदीजा तुल कुबरा ओ महल दी ऊपर वाली छत ते चढ़ गई नाले मुल्क शाम दे राह वल वेख दियाँ ते नाले पुकार के परमा दिया नहीं आज तेरी काम दीवा वाले याद तेरी काम दीवा जिन्हें शाम तो लैके हुण तक नबी पाक दियां यादां दा दीवा बाली रखे ना वह बंदा हाथ खड़ा करे नहीं वेखो भला किन्ने नहीं हाथ खड़ा किया सारे जिन्हें जिन्हें मैं जो घर दस के आया ना नबी पाक की महफल होने लगी उत्थे हजूर ने आना तो मैं उड़ीकां करन चलिया वह बंदा हाथ अखियां बंद कर लो हाथ बुलंद करके ना तो अज इंज पढ़ो गुंबद खिदरा का तसव्वुर इंज करो जिमें सवाली सवाल करके सखी के चेहरे वाल वेखदा ना इंज नबी पाक के गुंबद खिदरा वाल वेखो जरा नबी पाक के दीदार की खैरात लैन आया है वह मिल के मेरे नाल पड़े याद तेरी दाम दीवा पाले आओ याद तेरी दाम दीवा पाले आओ उन आ भी जाओ बल्ले ज़ुल्फ़ां वाले आओ उन आ भी जाओ बल्ले ज़ुल्फ़ां वाले आओ ए ज़ुल्फ़ां आ भी जाओ बल्ले ज़ुल्फ़ां वाले आओ कमली वाले आओ जिंद
सादगी दी शाम आने वाली उन्हें आ भी जाओ बल्ले लुजुल्फा इंज नहीं भाई हद खड़े कर लो अखियां बंद कर दी सारे लहरा के आखो आ भी जाओ बल्ले लुजुल्फा पाल आओ जान तेरे तो बारी तू जान ईमान दी ले दाओ तुझ बिन मैं किस कारी आवी जा बल्ले जुल्फा पाल आओ ए जुल्फा पाल आओ आवी जा बल्ले जुल्फा पाल आओ सवार चढ़ी कोठे ते मैं उतरी सवार हुन ते आ जा कमली वाले आओ तू जिते आओ ते मैं हारी आवी जा बल्ले जुल्फा पाल आओ ए जुल्फा पाल आओ आवी जाओ बल्ले जुल्फा पाल आओ आवी आवी ना चिरलावी मेरे अवे दिलदारा सजन बन के दाग ना लावी सैफ मलूका यारा आवी जाओ बल्ले जुल्फा पाल आओ ए जुल्फा पालिया हुन आवी जा बल्ले जुल्फा वालिया सारा साल फटी बरादरों इना दे एल खानों सारा साल सोड़ी कदर देने साडे कमली वाले दे थरौने आने आने सारा साल इंतजाम हाजी साहब ही करदे रहंदे ने तेरे नबी दे परौने आयो ने नबी पाक दे परौने आ भी गए हुन ते जान दा वेला भी आ गया इयो अर्दा करदे ने सोने आओ के साडियां डिडियां कबूल ने इको अर्द करने आवी जा बल्ले जुल्फा वाल आओ ए जुल्फा वाल आओ आवी जा बल्ले जुल्फा वाल आओ साडे कोल सिद्दीक अबूबकर वर्गा नहीं साडे कोल अली उमर वर्गा नहीं साडे कोल हया उस्मान वर्गी नहीं साडे कोल शुजा अली वाली नहीं पर जे कदे आ जाए तेरा जांदा कुछ नहीं साडा कम बन जांदा ही आ भी जा बल्ले जुल्फा वाले जुल्फा वालिया हुन आवी जा बल्ले जुल्फा वालिया ए हदों बाद जुदाई गुजरी पर यार नहीं मुख विखाया नौला मेरा यार मिलन दो अजे वेला क्यों नहीं आया आवी जा बल्ले जुल्फा वाले आओ ए जुल्फा वाले आओ आवी जा बल्ले जुल्फा इना अथरुआ दा वास्ता ही आवी जा बल्ले जुल्फा वाले आप खड़े तो हो गए हैं आप खड़े तो हो गए सारे आपके जो इश्क ने जोश ने छल लाई हुन आसी साहब शेर फिर पढ़ देने मदीने दे टिकट दी कुरान दादी है नवाज गोदल साबरी साहब हमदा नईम स्टेज वाले जेड़ा चांदा ओदे घर मदीने वाला आ जाए आसी साहब शेर फिर पढ़ देने मगर एक बारी हाथ सारे उठाओ जरा ना ना हाथ उठाओ सारे स्टेज वाले भी जरा उठाइए दोनों हाथ अल नूर कैमरा जरा उठाइए ना दोनों हाथ उठाइए जिसके घर जो चाहता है मेरे घर मदीने वाला आ जाए
दोनों हाथ उठा के लहराइए जरा, आपको हजूर के मिलाद का वास्ता, लहरा लहरा के, लहरा लहरा के, लहरा लहरा के कहिए आवी जा बल्ले जुल्फा वाले आओ, ए जुल्फा वाले आवी जाओ बल्ले जुल्फा वाले आओ, कमली वाले आओ आखरी वेले आ जाई, कलमा परंदा भरम रह जाए, आवी जाओ बल्ले जुल्फा वाले आओ, ए जुल्फा वाले आवी जाओ बल्ले जुल्फा वाले।